अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। आई एम श्योर आप लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे और अपने घर वालों का ख्याल रख रहे होंगे। आज मुझे वॉइस ओवर इसलिए करनी पड़ी है क्योंकि मेरे हंस हो रही थी और मैं बोल नहीं सकता था, तो इसलिए अब मैंने इंट्रो वॉइस ओवर के साथ शुरू की है। चले आए अब स्टार्ट करते हैं एक नया व्लॉग। और आज आप लोग देखेंगे स्नो स्टॉर्म इस पूरे व्लॉग में। चलें आज स्टार्ट करते हैं इस व्लॉग को। जी, आप लोगों ने देखा कैसे स्नो स्टॉर्म आया हुआ है। पहले तो वार्न तो कर दिया था इन लोगों ने कि स्नो स्टॉर्म आ रहा है और इतनी इंच होगी। आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग दैट इतनी जल्दी स्नो स्टॉर्म आ जाएगा। तो बड़ी मुश्किल से हम आए घर, जॉब पर। आप लोगों ने देखा ही है जैसे अभी। तो अब मैं जाता हूँ ऊपर, मैं आपको थोड़ी देर बाद मिलता हूँ इंशाल्लाह। तो ये देखिए स्नो साफ होने भी शुरू हो गई है, अभी रुकी नहीं है साफ। दिस इज कॉल्ड अमेरिका प्लस शिकागो। हाँ, तो ये बहुत स्लिपरी। पहले रात में बहुत तेज़ बारिश हुई है और बारिश के साथ साथ कि वो आइसी स्नो भी होने शुरू हो गई थी। तो उसके बाद फिर ये अब जाके रात के 1 बजे स्टार्ट हुई है स्नो। और स्नो में एक बात है कि खेलने में और स्नो फाइट करने में मज़ा बहुत आता है। हमने बहुत किए जब हम नए नए शिकागो में आए थे। तो उस वक्त तो हमने पहली दफ़ा स्नो देखी थी। जिद्दा में तो होती ही नहीं थी, हम लोग जिद्दा से आए थे। तो होती थी नॉर्दर्न एरिया में, लेकिन इतनी नहीं होती थी जितनी यहाँ होती है। तो इसलिए और मज़ा बहुत आता है। तो इसलिए अब मैं आ गया हूँ जॉब पर, जैसा आप लोगों ने अभी देख चुके थोड़ी देर पहले। तो करता हूँ मैं जॉब की थोड़ी सी तैयारियाँ। तो मिलता हूँ थोड़ी देर बाद। ये देख लें शिकागो का वेदर। ओके, मैं अभी भी बता रहा हूँ कि रोएगा, पछताएगा। देख रहे हैं आप स्नो। आज का टॉपिक बस स्नो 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 ही होगा, क्योंकि जो स्नो हो रही है वो होगा। आज मैं शुक्र है अल्लाह का कि मैं गाड़ी नहीं लेकर आया। अब्बू ने छोड़ा, फिर अब मैं जाऊंगा ऊपर से रात में। अल्लाह के रात में रुक जाए, ये देख लें ज़रा। लेकिन बहुत खूबसूरत लगती, बहुत खूबसूरत है। लेकिन अब क्या कर सकते हैं। तो आई हैव नो कमेंट्स। तो आई एम सो ग्लैड कि मैं गाड़ी नहीं लेकर आया था। ये देखे कितनी तेज़ स्नो हुई थी। तो आई एम सो ग्लैड, अल्लाह जो करता है वो बेहतर करता है। वेलकम बैक अगेन। और हो गई है रात और अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आप पीछे देख रहे हैं सफाइयाँ शुरू हो चुकी थी, उसी वक्त हो रही थी। और अब अल्हम्दुलिल्लाह स्नो रुकी है। तो अब धड़ाधड़ होंगी अब सफाइयाँ। और माशाल्लाह से ये देख लीजिए, ये आपको दिखा रहा हूँ आप लोगों को।
लेकिन आज इस दफ़ा इतनी नहीं पड़ी जितनी बोल रहे थे 8 से 10, और हाँ आई थिंक 8 से 10 बोल रहे थे, लेकिन माशाल्लाह से 5 या 3 to 4 इंच ऐसे कुछ पड़ी है। तो अब मैंने ऑर्डर किया है स्टफ़ चीज़ी ब्रेड डोमिनोज से, क्योंकि जहाँ से मुझे करना था ऑर्डर, जो चिकन टेंडर्स वास्को पेरी पेरी, आई डोंट नो क्यों बंद था, वो बंद है, बल्कि कि 5 दफ़ा मैं कॉल कर चुका हूँ तो उसने नहीं उठाई है। तो अब मैं उसका स्टफ़ चीज़ी ब्रेड का वेट कर रहा हूँ, तो वो खा लूँ, फिर मैं आप लोगों के साथ इंशाल्लाह फिर से बात करता हूँ। तो स्टे ट्यून विद माय चैनल। मैं ये इंफॉर्मेशन सबके लिए है, इंक्लूडिंग माय न्यू सब्सक्राइबर्स, और जो अभी रिसेंटली जो शिकागो में मूव हुए हैं, जो पाकिस्तान इंडिया से जो मूव हो रहे हैं, और पूरी दुनिया से जो मूव हो रहे हैं शिकागो में, उन लोगों के लिए है कि अगर आप लोगों को मुश्किल हो रही है घर बाय करना, या घर में घर को सेल करना या रेंट पे करना, आई हैव अ सोल्यूशन। इन लोगों को आप कांटेक्ट कर सकते हैं, और दे आर सुपर नाइस एंड दे आर ट्रस्टफुली, बिकॉज इन लोगों को हमने भी हायर किया था। दे आर सुपर नाइस, दे आर ऑन टाइम, एंड आई हैव नो वर्ड्स टू एक्सप्लेन इट, दे आर सुपर नाइस। आपको एक एक्सप्लेन करता हूँ कि जैसे कि हमने एक घर देखा था, और वो घर हमें पसंद आ गया था, तो बल्कि हमने वहीं उसको बोल दिया था ऑफ़र डाल दो इतनी की, ओके। तो उसने राइट अवे, लाइक 1 मिनट में, हम घर पहुंचे भी नहीं थे, हम एटलीस्ट गाड़ी में जाके बैठ गए थे, तो उसने फ़ौरन ऑफ़र डाल दी थी। दे आर रियली क्विक। सो इन लोगों को आप कांटेक्ट कीजिए, और इनका इंस्टाग्राम भी है, अभी आपको शो हो रहा है, तो इंस्टाग्राम में भी आप इनको फॉलो कर सकते हैं, और इनका सब कुछ जितने भी इन्फो है मैं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा। चले आज अब मेरा शायद आ गया है डोमिनोज, तो मैं आपको इंशाल्लाह बात, इन लोगों को मैं अब क्या बोलूं। यहाँ पर जहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर लोग गाड़ी को स्केट कर रहे थे। लो, गाड़ी कोई स्केट करने वाली है यहाँ पर। अभी तो वो पहुँचने तक ही चली गई, अभी नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आएगी तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा कि वो कहाँ है। तो मैं अभी आपके साथ फिर शेयर करता हूँ। ओके, कुछ लोगों को ना सेंस नहीं है, पता है कि गाड़ी लग जाएगी, लेकिन नहीं भाई, सुधरेंगे थोड़ी ना ये लोग। तो और इतनी मुश्किल होती है बर्फ़ में वॉक करके जाना, तो बताओ इतनी गंदगी हो रही है ना, मैं क्या बताऊँ। सही कहते हैं कि स्नो खाली विंडो से ही देखो तो वो बहुत अच्छी है, अगर चलो फिरो बहुत ही बेकार। तो चलते हैं अंदर, बहुत ठंडक हो रही है। फाइनली इट्स हैव बीन ओवर हियर। मैं आप लोगों को खोल के दिखाता हूँ, 1 मिनट मैं ज़रा खोल लूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये होता है चीज़ी ब्रेड स्टफ्ड। अब मैं खाता हूँ और फिर आप लोगों को इंशाल्लाह। जी जनाब, अब हो गया है मेरे जाने का टाइम, और मैंने ऊबर ऑर्डर कर ली है। बस आप मेरे लिए दुआ करें कि रोड अल्लाह करे सही हो, क्योंकि मेरे कोवर्कर आया, वो बोल रहा है डिपेंडिंग ऑन द रोड्स कि किस एरिया में जा रहे हो तो वहाँ स्लिपरी नहीं है, और अल्लाह करे कि मेरी उसमें जहाँ से वो लेके जाएगा वो रोड साफ़ सुथरी हो, सॉल्ट डाल चुका उन लोगों ने। तो अब मैं जाता हूँ घर, और घर में इंशाल्लाह आप लोगों के से जी अब मैं पहुँच गया हूँ घर अल्हम्दुलिल्लाह। और रोडें स्टिल ख़राब है, बहुत ख़राब है, बहुत गाड़ी स्लिप हो रही है। तो जो रोडों में हैं उन स्टे सेफ प्लीज़। और क्या, अब मिलते हैं हम कल एक नए व्लॉग के साथ इंशाल्लाह ताला। और डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल, और बेल आइकन का बटन दबाना नहीं भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़। एंड अगर मेरी वीडियो पसंद है तो थम्स अप दीजिए।